एक जंगल के किनारे एक छोटे से गांव में एक शरारती बंदर रहता था। एक दिन वो गांव में आया और एक दूध वाले को मटके में दूध लिए जाता देखा। बंदर ने फौरन मटके का ढक्कन हटाया और मजे से दूध पीने लगा। दूध वाला जब पलटा तो हैरान रह गया, मगर गुस्सा करने के बजाय मुस्कुरा दिया। उसने सोचा, अगर ये पी गया तो मेरा क्या नुकसान, अल्लाह सबको रिज्क देता है। बंदर खुश होकर पेट भर के जंगल की तरफ भाग गया।